वालेकुम प्रणाम, फिर से ट्राई करते हैं। प्रणाम वालेकुम दोस्तों, वालेकुम प्रणाम। थोड़ा सेकुलर हो जाते हैं। ओके, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग यहाँ पे सब नौकरी ज़्यादातर कर रहे हैं और अपने घरों से दूर हैं, और हम लोग को यहाँ थोड़ा सा होता है कि हम लोग के ऑफिस कलीग्स होते हैं, फ्रेंड्स बहुत कम बन पाते हैं, बनते हैं तो साथ में बन पाते हैं थोड़े से। तो उसी के ऊपर कुछ चंद लाइनें मैंने लिखी हैं जो शायद मैंने फील करी हैं, वो शायद आप लोग उससे रिलेट कर पाएँ। तो गुजारिश चाहूँगा कि मैं पढ़ पाऊँ जी। इस शहर में हाथ तो सब मिलाते हैं, पर मुझे कंधा देने आएंगे क्या? सलाम दुआ तो सब करते हैं, पर मेरे साथ कोई त्यौहार मनाएंगे क्या? मैं नहीं हूँ मेहमान इस शहर का, क्योंकि मेहमान तो अपनों के यहाँ जाता है। मुझे नहीं है शिकवा इस शहर से, क्योंकि शिकवा भी अपनों से किया जाता है। हाँ फकीर हूँ इस शहर का, कुछ चंद सिक्कों की खातिर इधर उधर भटक रहा हूँ, लेकिन हाँ ख्वाहिश मेरी कुछ अभी भी ज़िंदा हैं, मेरी ख्वाहिशें कुछ अभी भी ज़िंदा हैं, ज़रूरतों के सैलाब में वो छोटी छोटी सी मछलियाँ हैं। मैं ज़मीं दोष होना चाहता हूँ अपने अपनों के बीच, आखरत में मैं अपनों के साथ उठना चाहता हूँ, बस यही मेरी गुजारिश है, बस यही मेरी तमन्ना है। शुक्रिया। अब मैं कुछ पंक्तियाँ बोलना चाहूँगा माँ बाप के ऊपर। हमारे माँ बाप हम लोग को भेज देते हैं घरों से दूर कि बच्चा कमाएगा, घर के हालात सही करेगा, सब कुछ करेगा। आप लोग रिलेट कर पा रहे होंगे उसको। लेकिन उन सब ज़िंदगी की कश्मकश में हम लोग दूर हो जाते हैं अपने माँ बाप ही से, फिर वो यादें बन जाती हैं, फिर वो मेमोरीज, नॉस्टैल्जिया और ये सब पोस्ट होने लगता है। तो ना हो, इसके लिए मैंने कुछ पंक्तियाँ लिखी हैं। पोयम का टाइटल ही माँ बाप है। अब मैं पढ़ता हूँ, शुद्ध हिंदी कविता है, सुनिएगा। कि मेरे चरित्र का जो थे आधार, बाल गृहस्थ जीवन को मेरे दिया था आकार, इंद्रदेव के कवच के समान रक्षा मेरी की हर प्रहार, कोई ना छू पाया मुझे, मेरे साथ है मेरे पालनहार। उंगली पकड़ के सीखी थी जिनसे चलना चाल, विपदा में कभी भी उनको नहीं बताना पड़ा अपना हाल। आज वो सहारा बड़ा याद आता है, अम्मा बाबा के बिना सब कुछ मुझे काट खाता है। आपसे दुनिया से कहता नहीं, पर आपकी मुझे कमी खलती है। हंसी ठिठोली खूब करता हूँ, लेकिन एक कसक है जो कभी भी नहीं जाती है। आपके लिए आपसे दूर एक लाचारी लगती है, इससे अच्छी तो मुझे बेरोजगारी फपती है। आपके लिए आपसे दूर एक लाचारी लगती है, इससे अच्छी तो मुझे बेरोजगारी फपती है। छप्पन भोग पेट भरते नहीं मेरा, जो तुम्हारी सूखी रोटी सब्जी करती थी। आपके लिए आपसे दूर एक लाचारी लगती है, इससे अच्छी तो मुझे बेरोजगारी फपती है। छप्पन भोग मेरा पेट भरते नहीं, जो तुम्हारी सूखी रोटी सब्जी करती थी। ये जिम्मेदारियों के खेल से मेरे पापा की डांट ही अच्छी थी, परिवार के लिए पैसा है ज़रूरी, लेकिन सिर्फ पैसा है ज़रूरी, ये सोच मेरी सबसे बड़ी गलती थी। धीरे धीरे प्रतीत हुआ फंस चुका हूँ इस जंजाल में, मेरा स्वर्ग, मेरा सुख, मेरी सारी खुशियाँ तो थी मेरे माँ बाप के साथ में। थैंक यू। अब माता पिता प्रेम हो गया, अपनी मिट्टी से प्रेम हो गया, अब प्रेम की बात करते हैं जो सबसे इम्पॉर्टेंट रहता है आजकल जीवन में। तो यहाँ पे कौन कौन इंजीनियरिंग कॉलेज से बिलोंग करते हैं, जिन्होंने, सभी होंगे, सभी कुछ ना कुछ। लेकिन इंजीनियरिंग कॉलेज से होने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये कॉलेज में सबके साथ होता है, खासकर हमारे भाई बंधुओं के साथ। गलतियाँ होती हैं ना, ठीक है। तो मैं गलतियां सुधारने के लिए हम लोग कुछ ना कुछ कोशिश करते हैं, कुछ ना कुछ बातें करते हैं कि शायद फिर से कोई बात बन जाए। समझ रहे हैं ना आप, उधर ही जा रहा हूँ मैं। बिल्कुल बस आ रहे हैं, बस वहीं पे आ रहा हूँ। तो उसी के ऊपर है कि शायद चीज़ें फिर से स्टार्ट हो पाएँ। ज़ीरो से स्टार्ट करूँ तो जो मैंने गलतियाँ करी वो गलती दोबारा ना दोहरा पाऊँ, क्यों भाई। तो इसी के ऊपर मैंने कुछ चंद लाइनें लिखी हैं जो मैं शेयर करना चाहूँगा।
और ये उसके लिए भी है। मैं कॉलेज जाऊं, तुमसे नजरें मिलाऊं, तुम्हारी उन अजनबी आंखों से फिर से टटोला जाऊं। चलो फिर से शुरू करते हैं। मैं कॉलेज जाऊं, तुमसे नजरें मिलाऊं, तुम्हारी उन अजनबी आंखों से फिर से टटोला जाऊं। चलो फिर से शुरू करते हैं। तुम मुझे समझने की कोशिश करो, मैं तुम पे निसार होता जाऊं। जब इस बार तुम फ्रेशर में आओ, जब इस बार तुम फ्रेशर में आओ तो सिर्फ और सिर्फ तुमसे रब्ता रहूं। चलो फिर से शुरू करते हैं। तुम्हारी कॉपी से काम हो, तुम्हारे नाम से बदनाम हो, तुमको देखने के चक्कर में अटेंडेंस मेरी 90 प्लस हो जाए, तुम्हारे ख्याल के चलते मेरे मार्क्स सारे माइनस हो जाएं। चलो फिर से शुरू करते हैं। तुम्हारे साथ ही मैं अपने सारे कैंटीन के समोसे बांटूं, मेरी शायरियां भी जितनी हैं वो मैं तुम्ही से सांझूं, तुम्हारे घर की कहानियां फिर से सुनूं, तुम्हारा घर वाला बनने के फिर से सपने बुनूं। चलो फिर से शुरू करते हैं। हर रात बस तुम्हारी सोच हो, हर दिन बस तुमसे बात हो, तुम्हारे लबों को हंसी का गुलदस्ता दूं, बस यही दिन की शुरुआत हो, यही मेरा एक फिराक हो। चलो फिर से शुरू करते हैं। छुट्टियों में तुमको स्टेशन लेके जाऊं, घर लौटने पे सबसे पहले पिकअप भी करने मैं ही आऊं, भीड़ में तुम्हारा बॉडीगार्ड बन जाऊं, महफिल में तुम्हारे साथ ही ठुमका लगाऊं, तुम्हारी हर लड़ाई में तुम्हारा साथ निभाऊं, और जब लड़ाई खत्म हो जाए तुम्हारी सहेलियों से जज किया जाऊं। चलो फिर से शुरू करते हैं। तुमसे ही रात भर पढ़ूं, अगले दिन तुम्हारे ख्याल के चलते कुछ ना लिख पाऊं, जिम जाऊं, शाकाहारी हो जाऊं, लड़ाई होने पे तुमसे सबसे ज्यादा मुर्गा खाऊं। चलो फिर से शुरू करते हैं। इंतजार तुम्हारे वक्त का हो जाए, नफरत तुम्हारे हर कमबख्त से हो जाए, तुम्हारी खुशी मेरी हंसी की वजह बन जाए, तुम्हारी नाराजगी मेरी मुस्कान को ले जाए। चलो फिर से शुरू करते हैं। लेकिन हाँ, इस बार बात वही हो, हर एहसास वही हो, एहतियात बस यही हो, इस बार मैं नहीं जाने दूंगा, इस बार मैं नहीं खोने दूंगा, तुम मेरी जान हो, मैं इस बार खुद को नहीं रोने दूंगा। क्या फिर से शुरू कर सकते हैं? थैंक यू सो मच गाइस।